हेलो एवरीवन, वेलकम टू रेसिपीज वर्ल्ड। जैसे कि आपको समझ आ ही चुका होगा, आज हम बनाने वाले हैं मेथी के पराठे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेथी के पत्तों को अच्छे से धोने से। अभी हम मेथी के पत्तों को बारीक काट लेंगे या फिर चॉपर में चॉप कर लेंगे। हमारी मेथी कट के तैयार है। एक बाउल में आटा लें और इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें, लाल मिर्च, अजवाइन, इन सबको आटे में मिला लें। अब मेथी भी आटे में मिला लें। तो स्टार्ट करते हैं आटा गूंदने से। इसमें 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल भी डालकर गूंद लें। हमारा आटा गूंद चुका है। गैस ऑन करके तवा गरम होने रखते हैं। एक पेड़ा लेकर इसे बेल लें और इसमें ऑयल लगाएं। आप पराठे को किसी भी आकार में बना सकते हैं। मैं इसे स्क्वायर शेप में बना रही हूँ। हमारी पहली पराठी बिल के तैयार है। इसे तवे पर डालें। एक साइड से हल्का पकने के बाद पलटकर ऑयल लगा लें। अब इसे पलटाकर दूसरी साइड भी ऑयल लगा लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे पकाएं। तो लीजिए, हमारी पराठी तैयार है। इसे आप बटर के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ या दही के साथ। तो लीजिए, आज का हमारा ब्रेकफास्ट तैयार है।